तो हेलो गाइस, आई एम पाई बैक। तो वेलकम टू 39th एपिसोड की न्यूज़। तो आज ये बहुत सारी और बहुत बड़ी बड़ी न्यूज़ हैं, तो वीडियो तो लास्ट तक देखना। तो लेट्स बिगिन। तो अपनी पहली अपडेट आ रही है स्टाई को लेके, जो कि एक्शन ड्रामा और सुपर जेनर की मांग है, जिसको टीवी एन में मिलने वाली है स्टूडियो 8 बिट के द्वारा, जो कि बेस होगी जापान की रिप्रेजेंटेटिव सुपर हीरो शाई के ऊपर, जो कि अपने आप में एक डरपोक पर्सन है। तो कैसे कर पाएगी कैरी सुपर हीरो मेंटल को, हम इसे पता चलेगा। अपनी नेक्स्ट न्यूज़ है द ग्रेट क्लैरिक को लेके। तो इस माँ को टीवी एन में मिलने वाली है, जो कि बेस होगी हमारे मेन कैरेक्टर के ऊपर, जो कि अर्थ पे मर जाएगा और वर्ल्ड की वजह से, और इससे क्या होगा एक मैजिकल वर्ल्ड में, और वो अपनी लाइफ को रिपीट नहीं करना चाहता है। तो एक इजी क्लास क्लैरिक को चूज़ करेगा और उसके अकॉर्डिंग ही अपनी जर्नी कंटिन्यू करेगा। तो अपनी नेक्स्ट न्यूज़ है होशिकुरु टेलीपैथ के बारे में। तो ये स्लाइस ऑफ लाइफ और साइफाई जर्नी की मांगा है, जिसको टीवी एन में मिलने वाली है। तो फिर नेक्स्ट न्यूज़ है अ गर्ल एंड गार्ड डॉग के बारे में। तो इस मांग को भी टीवी एनिमे 2023 में मिल जाएगी। तो फिर नेक्स्ट न्यूज़ है स्टोरी ऑफ स्मॉल सीनियर इन माई कंपनी को लेके। तो एक रोम कॉम जर्नी की मांगा है, जिसको टीवी एनिमे 2023 में मिल जाएगी। तो नेक्स्ट न्यूज़ है हेवनली डेल्यूजन के बारे में, जो कि एडवेंचर साइफाई जेनर की मांगा है, जिसको टीवी एनिमे 2023 में मिल जाएगी स्टूडियो आईजी प्रोडक्शन के द्वारा, जो कि बेस होगी पोस्ट एपोकैलिप्टिक वर्ल्ड में, जहां पूरे वर्ल्ड को रूल करते हैं सुपर नेचुरल बींग्स, लेकिन कुछ चिल्ड्रंस को रोबोट रेस कर रहे हैं। तो क्या चिल्ड्रन वहाँ पे सर्वाइव कर पाएंगे, इसके ऊपर ही पूरी स्टोरी टेक प्लेस करती है। तो अभी नेक्स्ट न्यूज़ है न्यू सागा माँ के बारे में, जिसकी टीवी एनिमे जुलाई 2023 में आ जाएगी, जिसमें मेन कैरेक्टर फाइनल डीमन लॉर्ड को मार देता है, बट इस प्रोसेस में वो अपने आप को इंजर्ड कर देता है। बट डीमन लॉर्ड को मार के उसे एक आर्टिफैक्ट मिलता है, जिसकी मदद से वो पास्ट में चले जाता है अपनी मिस्टेक्स को ठीक करने। तो क्या अपनी मिस्टेक को ठीक कर पाएगा, इसके ऊपर पूरी स्टोरी रिवॉल्व करती है। तो अभी नेक्स्ट न्यूज़ है होकाइडो गर्ल्स और सुपर डर्बी के बारे में। तो एक रोम कॉम जनर की मांगा है, जिसको टीवी एनिमे 2023 में मिल जाएगी। तो नेक्स्ट न्यूज़ है फुल मेटल अल्केमिस्ट की क्रिएटर के एक और मांगा हायाकुशो किज़ू के ऊपर, जिसको एनिमे मिलने वाली है। तो क्रिएटर मांगा बनने से पहले एक फार्मर थी, और उनकी इसी लाइफ के ऊपर ये मांगा इंस्पायर्ड है। तो अभी नेक्स्ट न्यूज़ है एन आर्क टीमर स्टाइल में हाउ टू लव योर एल्फ प्राइड के बारे में। तो इस मांग को भी एनिमे बहुत जल्दी मिलने वाली है, जो कि बेस होगी एक आर्क डीमन के ऊपर, जो कि डार्क ऑक्शन से एक एल्फ को खरीद लेता है, और उनकी जो लाइफ थी उसके अराउंड ही पूरी स्टोरी टेक प्लेस करती है। तो अभी नेक्स्ट न्यूज़ है बर्ड्स ऑफ ग्लटनी माँ के बारे में, जिसको भी टीवी एनिमे मिलने वाली है, जो कि बेस होगी हमारे मेन कैरेक्टर के ऊपर, जिस पर स्किल है ग्लटनी, और एक दिन एक थीफ को मार के वो उसको अवेकन कर लेता है, और उसके अपने पोटेंशियल को पहचानने पे ही पूरी स्टोरी टेक प्लेस करती है। तो अभी नेक्स्ट न्यूज़ है द मोस्ट हेरेटिकल लास्ट बॉस क्वीन फ्रॉम विलनेस टू सेवियर के बारे में। तो इस माँ को टीवी एनिमे मिलने वाली है जुलाई 2023 में। तो नेक्स्ट न्यूज़ है कैंप फायर कुकिंग इन अदर वर्ल्ड विद माई अपसर्ट स्किल के बारे में। तो इस तरह जनर की मांगा है, जिसको टीवी एनिमे जनवरी 2023 में मिल जाएगी स्टूडियो मापा के द्वारा, जिसमें जो हमारा मेन कैरेक्टर था उसे समन किया जाता है कुछ और लोग के साथ में, बट उसका स्किल उन्हें ठीक नहीं लगता तो उसे वहाँ से निकाल देते हैं। बट उसका एक्चुअल स्किल है वह ऑनलाइन सुपर मार्केट, जिसकी मदद से वो अर्थ से कुछ भी मंगा सकता है। तो अपनी नेक्स्ट न्यूज़ है माई डॉटर लेफ्ट द नेस्ट एंड रिटर्न एज लाइक एडवेंचर, और इसकी जो मांगा थी इसको भी टीवी एनिमे में मिलने वाली है, जिसकी स्टोरी टेक प्लेस एडवेंचर के अराउंड, जो एक गर्ल को अपने घर ला लेता है, जो कि बड़ी होके एज लाइक एडवेंचर बनती है। तो अभी नेक्स्ट न्यूज़ है बुस्की नी हनुताबे वो। तो एक ये स्कूल कॉमेडी और रोमांस चैनल की मांगा, जिसको टीवी एनिमे में मिलने वाली है। तो अभी नेक्स्ट न्यूज़ है आई वॉज रीन कार्टेड एज 7th प्रिंस सो आई कैन टेक माई टाइम परफेक्टिंग माई मैजिक एबिलिटी के बारे में। तो एक इससे का है एडवेंचर फैंटेसी चैनल की मांगा है, जिसको टीवी एनिमे में मिलने वाली है। तो ये बेस हमारे मेन कैरेक्टर के ऊपर, जो कि बहुत ज़्यादा ओवर पावर है, बट अपनी लाइफ को व्यतीत कर रहा है अपनी मैजिक को परफेक्शन करने के लिए। तो आज मांगा में इतनी न्यूज़ थी। तो अपनी पहली एनिमे न्यूज़ है
ब्लैक क्लेवर के बारे में, तो इसकी मूवी ब्लैक क्लेवर सॉर्ड ऑफ विजार्ड किंग को अनाउंस कर लिया गया है मार्च 31 के लिए, जो कि नेटफ्लिक्स एक्सक्लूसिव होगी, साथ में थिएटर में रिलीज़ किया जाएगा। और इसके में ज़्यादा आप शॉर्ट्स में देख सकते हो, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। तो अभी नेक्स्ट न्यूज़ है लव लाइफ सुपरस्टार के बारे में, तो इस एनिमे सीरीज़ को थर्ड सीजन अनाउंस हो चुका है। तो अभी नेक्स्ट न्यूज़ है शुमासु ट्रेन 2 को ईयू के बारे में, तो एक ओरिजिनल टीवी एनिमे है जिसे डायरेक्ट करेगी सुतोमो मिज़ुशिमा। तो अभी नेक्स्ट न्यूज़ है पीए वर्क्स के बारे में, जिनकी ओरिजिनल एनिमे बड़ी डैडीज जो 2023 में आ जाएगी। तो अभी नेक्स्ट न्यूज़ है रेड बैक कैंप के बारे में, तो इस टीवी सीरीज़ को थर्ड सीजन अनाउंस हो चुका है। तो अभी नेक्स्ट न्यूज़ है लुपिन के बारे में, जिसका 6 एपिसोड का स्पिन ऑफ लुपिन 0 दिसंबर में आ जाएगा। तो अभी नेक्स्ट न्यूज़ है फ्लैग लिया के बारे में, तो ये पहला एनिमे म्यूजिकल प्रोजेक्ट होगा जिसे अनाउंस किया है स्टूडियो गाइनन ने। तो अभी नेक्स्ट न्यूज़ है अयाका के बारे में, तो एक ओरिजिनल एनिमे जो 2023 के लिए अनाउंस कर लिया चुका है स्टूडियो ब्लैंक के द्वारा। तो नेक्स्ट न्यूज़ है बैनिश फ्रॉम हीरो पार्टी आई डिसाइड टू लिव अ क्वाइट लाइफ इन कंट्री साइड के बारे में, तो इसके टीवी एनिमे को सेकंड सीजन मिल चुका है। तो अभी नेक्स्ट न्यूज़ है कागुआ sama लव इज़ वॉर फर्स्ट किस नेवर एंड्स के बारे में, तो ये मूवी जापान में दिसंबर 17 को प्रीमियम हो जाएगी। और अपनी नेक्स्ट न्यूज़ है द डेली लाइफ ऑफ इमॉर्टल किंग के बारे में, जैसे सीजन 3 था वो आजकल चल रहा है और सीजन 4 को ऑलरेडी अनाउंस कर लिया गया। अपनी नेक्स्ट में थोड़ी सैड न्यूज़ है बर्डी विंग के बारे में, तो बर्डी विंग गोल्फ गर्ल्स थी वो सीजन 2 को डिले कर लिया गया अप्रैल 2023 के लिए। तो अपनी नेक्स्ट न्यूज़ और भी बहुत ज़्यादा बेकार न्यूज़ है लुकिज्म के बारे में, जो इसकी एनिमे थी उसे पोस्टपोन कर लिया और इसकी डेट को भी अभी तक नहीं बताया गया। आज जो कोरिया में हैलोवीन स्टैम्पेड हुआ था उसकी वजह से वहाँ पे नेशनल मॉर्निंग हो रही है 30 से 5 तक, तो इसकी डेट को फ्यूचर में बता दिया जाएगा। तो आज एनिमे में इतनी न्यूज़ थी। तो अपनी पहली मेजर न्यूज़ है कार्टून नेटवर्क के बारे में, तो इसके स्टूडियो को 30 साल के बाद फाइनली बंद कर लिया गया है एज ए मर्ज हो रहा है वार्नर ब्रदर्स में। तो इसका जो ब्रांड था वो तो कंटिन्यू करेगा, बट इसका नेटवर्क था उसे बंद कर लिया गया है। तो अभी नेक्स्ट न्यूज़ है कागुआ sama लव इज़ वॉर के बारे में, तो इसकी 7.5 साल की सिलेक्शन के बाद फाइनली ये एंड हो चुकी है और इसकी क्रिएटर थी उन्होंने रिटायरमेंट ले लिया इलस्ट्रेशन से और बस अब राइटर काम करेगी। तो अभी नेक्स्ट न्यूज़ है द एमनेसेंट शैडो मास्टर ऑफ गार्डन गेम के बारे में, तो iOS और एंड्रॉयड ऐप पे नवंबर 29 को आ जाएगी। तो आज के लिए इतनी न्यूज़ थी और साथ में इंस्टाग्राम का पेज है उसे लाइक कर लीजिए। आज मैं सोच रहा हूँ जो एनिमे वीकली न्यूज़ है इसे एनिमे मंथली न्यूज़ बनाने की और जो लेटेस्ट न्यूज़ होगी वो मैं वहाँ पे डाल दूंगा। तो आज तो इतना ही है, तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट में, तब तक सनर बाय। फील करो खुद को उड़ने लगा मैं आसमान में।